जो लोग खराटे लेके सोते हैं ना, वो ये सच अभी जान लो, क्योंकि खराटे लेके सोने वाले लोगों को कभी सपने नहीं आते। क्या बात कर रहे हैं? सपने तब आते हैं जब हम रैम स्लीप स्टेज में होते हैं। रैम स्लीप स्टेज मतलब रैपिड आई मोमेंट। इस समय दिमाग बहुत सक्रिय रहता है, जबकि शरीर पूरी तरह आराम की अवस्था में होता है। और जब खराटे आते हैं तब सांस लेना बार बार रुकता है, जिससे गहरी नींद और खासकर रैम स्लीप टूट जाती है। अगर रैम स्टेज कम हो जाए या बार बार टूटे तो दिमाग को सपने दिखाने का समय ही नहीं मिलता। इसलिए खराटे लेते समय सपने नहीं आते।